إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله معزز حاضرین ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں گزشتہ چند سالوں سے بالخصوص ہندوستان کے اندر مسلم عورتوں کو لے کر کے بڑا واویلا مچایا جا رہا ہے اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اسلام کے اندر عورتوں کا کوئی حق متعین نہیں ہے بلکہ اسلام ایک ظالمانہ جائرانہ اور غیر منصفانہ مذہب ہے جو صرف جبر تشدد اور ظلم کرتا ہے اس کے علاوہ کچھ اور نہیں کرتا اور اس پروپیگنڈا کو زمینی سطح پر میڈیا کے ذریعہ الیکٹرانک میڈیا پرنٹ میڈیا اور یہاں تک کہ راجیہ سبھا لوک سبھا سانسد اور پارلیمنٹ تک میں اس پروپیگنڈا کو اچھالا جا رہا ہے قانون بنائے جا رہے ہیں پاس کیے جا رہے ہیں اور پوری دنیا کو یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اسلام کے اندر عورتوں کا کوئی حق ہی نہیں ہے کوئی حق ہی متعین نہیں ہے جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اسلام نے عورتوں کو ان کا حق اس وقت دیا ہے جب پوری دنیا عورتوں کے حقوق تو درکنار عورتوں کے وجود کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھی اسلام کا سورج طلوع ہونے سے پہلے یہ دنیا کفر و شرک کی دلدل میں پھنسی ہوئی تھی انسان انسان سے ڈرتا تھا شام ہوتے لوگ رہبری کے بجائے رہزنی پر اتر آتے تھے ڈاکہ ڈالتے تھے عورتیں خریدی اور بیچی جاتی تھی عورتوں کی تجارت ہوتی تھی اور خاص طور سے عرب میں زندہ لڑکیوں کو دفن کر دیا جاتا تھا درگور کر دیا جاتا تھا انہیں اسی کو قرآن نے کہا ہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ جب زندہ درگور کی لڑکی سے سوال کیا جائے گا باپ سامنے کھڑا ہوگا بیٹی سامنے کھڑی ہوگی باپ سے سوال کیا جائے گا اس بیٹی سے پوچھا جائے گا
किस जुर्म की पादाश में तुम्हें जिंदा दफन किया गया। इस्लाम ने ऐलान किया कि लड़कियां कत्ल करने के लिए नहीं बनाई गई हैं या औरतें खरीदो फरोख्त के लिए नहीं बनाई गई हैं, बल्कि इस सफ़े हस्ती पर जिस तरह इज्जत के साथ वकार के साथ एक मर्द को जिंदा रहने का हक हासिल है, ऐसे ही एक औरत को भी वकार के साथ एहतराम के साथ इस सफ़े हस्ती पर जिंदा रहने का हक हासिल है। एक सहाबी आए, कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान लाने से कबल, इस्लाम लाने से पहले मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह सरजद हो गया था, अब मैं ईमान ला चुका हूं, आप ये बताएं क्या अल्लाह तबारक व तआला मुझे उस गुनाह से माफ करेगा। आपने फरमाया कौन सा गुनाह? वो कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तिजारत की गर्ज से बाहर निकला हुआ था, मेरे घर एक बच्ची पैदा हुई, मेरी बीवी मेरे खौफ की वजह से कि कहीं मैं उस बच्चे को कत्ल ना कर दूं, पड़ोस के यहां दे दिया ताकि पड़ोस ही उसकी परवरिश बर्दाश्त करे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं काफी दिनों के बाद, कई सालों के बाद तिजारत से वापस आया तो मैंने देखा कि पड़ोस की एक बच्ची मेरे घर आती है, खेलती है, कूदती है, खाती है, पीती है। उस बच्ची की मासूम आवाज से, उस बच्ची की मीठी मीठी जबान और तोतली बोल से मैं बड़ा मुतासिर हो गया, मैं उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उस बच्ची के साथ खेलता था, वो बच्ची मेरे साथ खेलती थी। मेरी बीवी जब उसको लगा कि इस बच्ची के ताल्लुक से मेरे दिल में मोहब्बत पैदा हो गई है, तो मेरी बीवी ने एक दिन मुझसे कहा, आप जिस बच्ची से मोहब्बत करते हो, आप जिस बच्ची के साथ खेलते हो कूदते हो, ये बच्ची पड़ोस की नहीं बल्कि आपकी बच्ची है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बच्ची का तस्वुर और बच्ची का बाप सुनते ही मेरे दिल के अंदर नफरत का तूफान उमड़ पड़ा, घमो गुस्से से मैं फूट पड़ा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी बीवी से एक दिन कहा कि इस बच्ची को जरा नहला दो, कफना इसको पहना दो अच्छे अच्छे कपड़े और मैं इसको घुमाने लेके जा रहा हूं। मेरी बीवी ने वैसे ही किया, मैं अपने उस बच्ची को गोद में उठाया, उठा करके लेकर निकल गया। रास्ते में फावड़ा उत्पादन लिया मैंने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो बच्ची रास्ते पर मुझसे पूछती रही, अब्बू जान हम कहां जा रहे हैं, अब्बू जान आप हमको कहां लेकर के जा रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं पूरे रास्ते उसको कोई जवाब नहीं दिया, जब मैं जंगल में पहुंच गया उस बच्ची को किनारे बैठा दिया और उसी फावड़े से गड्ढा खोदने लगा, कब्र उसकी तैयार करने लगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं फावड़ा चलाता, मिट्टी उछल करके कूद करके मेरे कपड़ों पर, मेरे चेहरे पर, मेरे दाढ़ी पर आती, वो बच्ची दौड़ करके आती और मेरे गालों को चूमती, उस मिट्टी को मेरे कपड़े से हटाती और कहती कि बाबा जान आप ये मेहनत क्यों कर रहे हो, अब्बू जान आपको पसीने आ रहे हैं, अब्बू जान ये मिट्टी आपके कपड़े को खराब कर रहे हैं, आप ये मेहनत क्यों कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जुल्म जबर और तशद्दुद के पर्दे मेरी आंखों पर पड़े थे, मैं उसकी तोतली और मासूम और मीठी जबान से मुतासिर नहीं हुआ, मैं खोदता गया। जब कब्र तैयार हो गई तो मैंने बच्ची को बुलाया, बेटी इधर आओ, वो बच्ची दौड़ करके आई और मेरे ऊपर छलांग लगा दी। अल्लाह के रसूल, मैंने उसे उठा करके कब्र के अंदर फेंक दिया। अल्लाह के रसूल, बच्ची चीखने लगी, चिल्लाने लगी, अब्बू जान मुझे चोट लग गई है, अब्बू जान मुझे गड्ढे से निकाल लो, अब्बू जान मुझे बचा लो, अब्बू जान मेरा क्या कसूर है, आप मुझे क्यों गड्ढे में दफन कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल, बच्ची चीखती रही, चिल्लाती रही, मैं उसके ऊपर मिट्टी डालता रहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उसको मिट्टी उसके ऊपर डाल करके निकल गया, फिर पूरे रास्ते उसकी तरफ मुड़ करके नहीं देखा। अल्लाह के रसूल, बहुत दूर तक उसकी आवाज मेरे कानों तक गूंजती रही, आज तक कई साल गुजर गए हैं मगर उसकी आवाज मेरे कानों में गूंज रही है। अल्लाह के रसूल, मेरे जुल्म ने, मेरे जबर ने, मेरे तशद्दुद ने उस मासूम बच्ची के ऊपर बहुत छाया है। अल्लाह के रसूल, मैं बहुत शर्मिंदा हूं, बहुत नादिम हूं, बहुत पछिमान हूं, क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे इस जुल्म से निजात देगा, मेरी बख्शिश और मेरी मदद फरमाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सुनो, तुमने वो गुनाह कुफ्र की हालत में, शिर्क की हालत में किया था, इस्लाम लाने की वजह से, ईमान लाने की वजह से, सबका जितने भी गुनाह हो, कैसे भी गुनाह हो,
अल्लाह रब्बुल आलमीन उन सबको माफ कर देता है। लेकिन सुनो, आइंदा कोई गुनाह नहीं करना। यह हदीस बताती है कि इस्लाम से पहले लोग अपनी बच्चियों को जिंदा बर्गोर कर दिया करते थे, उनके वजूद का हक उनको नहीं मिलता था कि वो इस सफे हस्ती पर इज्जत के साथ जी सके। लेकिन आज का मुसलमान सुनो, नमाजी है, मुत्तकी है, परहेजगार है, दीनदार है, अपनी बेटियों को सताता है, अपनी बेटियों को उनके हक से महरूम करता है, अपनी पत्नियों को सताता है, आग के हवाले कर देता है, अपनी बीवी को जहनी तौर पर टॉर्चर करता है। और यह जहनी तौर पर टॉर्चर यह मौत से भी ज्यादा, कत्ल करने से भी ज्यादा संगीन होता है। आदमी सही से न जी पाता है, सही से न मर पाता है, यह जहनी तौर पर जो टॉर्चर करते हैं। आज के शौहर हजरात अपनी बीवियों को जहनी तौर पर टॉर्चर करते हैं। इस्लाम से पहले लोग अपनी बेटियों को, अपनी बहनों को जिंदा जला दिया करते थे, मगर आज के मुसलमान हजरात नमाजी है, परहेजगार है, मुत्तकी है, सब कुछ है, मगर बीवियों के हुकूक के मामले में बहुत गफलत बरत रहे हैं। जिस तरह एक मर्द को इस सफे हस्ती पर जिंदा रहने का हक हासिल है, ऐसे ही एक औरत को इज्जत और वकार के साथ, एहतराम के साथ इस सफे हस्ती पर जिंदा रहने का हक हासिल है। तो इस्लाम ने औरत को सबसे पहले उनके वजूद का हक दिया है। दूसरा हक दीनी हक है। जिस तरह एक मर्द को दीन के ऊपर अमल करने, दीन की बातें सीखने का हक है, प्यार की इसी तरीके से एक औरत को भी, एक लड़की को भी दीन के ऊपर अमल करने और दीन की तालीम हासिल करने का मुकम्मल हक है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, मन अमिल सालिहन मिन ذكرٍ أو أنثى وهو مؤمن, जो कोई भी नेक अमल करे, अमल सालिह करे, अमिल सालिह, एक होता है ताजा खाना, एक होता है बासी खाना। ताजा खाना खाएंगे तो आपके सेहत के लिए फायदेमंद, बासी खाना खाएंगे तो आपके सेहत के लिए नुकसानदेह। ऐसे ही अमल भी सालिह होता है, गैर सालिह होता है। बहुत सारे लोग बहुत सारा अमल करते हैं, उन्हें पता नहीं होता यह अमल गैर सालिह है। सालिह वो अमल है जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की छाप हो, आपकी मुहर लगी हुई उस अमल के ऊपर। मन अमिल सालिह, जिसने भी अमले सालिह किया, मिन ज़कर अव उनसा, चाहे मर्द हो या औरत हो, ज़कर हो या उनसा हो, मनई हो या मेरा हो, मेल हो या फीमेल हो, अल्लाह क्या कह रहा है, फलनुहयन्नहु हयातन तय्यिबा, हम ऐसे लोगों के लिए, ऐसे मर्द औरत के लिए, देखो मर्द की बात भी औरत की बात भी कही जा रही है, हम ऐसे मर्द और औरत के लिए एक अच्छी जिंदगी तैयार किए हुए हैं, एक बेहतरीन खुशगवार जिंदगी तैयार करके रखे हुए हैं। और बुखारी शरीफ में किताब उन्नकाह के अंदर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने एक हदीस जिक्र की है, आपने फरमाया, तुनकहुल मरातु लिअर्बईन लिमालिहा वलिहसबिहा वलिजमालिहा वलिदीनिहा फज़फ़र बिज़ातिद्दीन तरीबत यदैक, रवाहु बुखारी की किताब निकाह। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किसी औरत से चार चीजों की वजह से शादी की जाती है, चार चीजें पेशे नजर रखी जाती हैं। लिमा लिहा, उसके माल की वजह से, लड़की के पास माल कितना है, उसके बाप के पास प्रॉपर्टी कितनी है, वली हसबिहा, उसका खानदान, उसका हसब नसब देखा जाता है, वली जमालिहा, उसकी खूबसूरती देखी जाती है कि कितना हसीनो जमील है, कितना खूबसूरत है, वली दीनिहा, उसका दीन देखा जाता है, दीनदार कितनी है। आपने आगे फरमाया, फज़फ़र बिज़ातिद्दीन, ऐ मुसलमानों दीनदारी को तरजीह दो, दीनदार लड़की को अपने घर के अंदर लेकर के आओ, तरीबत यदा, तुम्हारे हाथ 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 आलूद हो, दीनदार लड़की को माल मत देखो, हसबो नसब मत देखो, खूबसूरती मत देखो, इसलिए कि उसने सूरत चंद रोजा, उसने सीरत मुस्तकिल, उससे खुश होती है आंखें, इससे खुश होता है दिल। जमाल मत देखो, माल मत देखो, हसबो नसब मत देखो, बल्कि उसकी दीनदारी देखो। और किसी कहने वाले ने बिल्कुल सही कहा है कि जब एक मर्द दीनदार होता है तो दीन चौपट तक पहुंचता है, लेकिन जब एक और दीनदार होती है तो दीन नस्लों तक मुंतकिल होता है, नस्ल दर नस्ल जाता है उसका दीन। लिहाजा दीनदारी को तरजीह दो, इसलिए कि औरत ये अपने बच्चे का सबसे पहला मदरसा है। बच्चा मां की गोद में पलता है, अब अगर मां दीनदार होगी तो उसको दीन सिखाएगी, और अगर दुनियादार होगी तो उसको दुनिया सिखाएगी।
लिहाजा फर्द मिजाज तीन दीनदार लड़की को तरजीह दो। इस हदीस में देखो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को उसका दीनी हक अदा किया है। बाद लोग कहते हैं औरतों को मस्जिद में आने से मना करते हैं, प्रोपेगेंडा करते हैं तरह तरह का कि औरतों को इस वजह से मस्जिद में नहीं आना चाहिए, औरतों को उस वजह से मस्जिद में नहीं आना चाहिए। क्या उनका यह कहना सही है? हदीस रसूल देखें, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ला तमनउ इमा अल्लाह अन युसल्ली फिल मस्जिद فقال ابن له اننا لنمنعهن قال احدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انت تقول اننا لنمنعهن رواه ابن ماجه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ला तमनउ इमा अल्लाह, अल्लाह की इबादियों को यानी औरतों को मस्जिद में आने से, नमाज पढ़ने से, दीन की बातें सीखने से मत रोको। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं इसमें दो बातें, औरतें जब मस्जिद में आना चाहें तो अपने शौहरों से इजाजत ले लें, शौहरों को चाहिए कि वो अपनी बीवियों को इजाजत दे दें, अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को इजाजत दे दें। अगर शौहर इजाजत देता है तो इसमें औरतों की दिलजोई हो जाती है, बीवी शौहर से, अपने बाप से, अपने भाई से इजाजत लेती है तो इसमें शौहरों की, मर्दों की दिलजोई हो जाती है। वो तआवनु अलल बिर्रि वत्तक्वा, नेकी और तकवा के काम में एक दूसरे की मदद किया करो, दोनों की दिलजोई हो गई, नेकी का काम भी हो गया, दिलजोई भी हो गई और सुन्नत पर हदीस पर अमल भी हो गया। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते हैं ला तमनउ इमा अल्लाह, अल्लाह की इबादियों को मस्जिदों में आने से मत रोको। उनका एक बेटा सहाबी रसूल का बेटा खड़ा हो गया, कहने लगा इन्ना लनमनाहुन्ना, हम तो रोकेंगे, हम नहीं जाने देंगे औरतों को मस्जिद के अंदर। फगदी बगदबन शदीदा, सहाबी रसूल गुस्से से लाल पीले हो गए, कहने लगे वो हदीसुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तुम्हें हदीस रसूल बयान कर रहा हूं और तू कह रहा है कि इन्ना लनमनाहुन्ना, हम तो रोकेंगे, हदीस रसूल के मुकाबले में तेरी हैसियत क्या है, तेरी औकात क्या है, तू होता कौन है रोकने वाला हदीस रसूल के मुकाबले में? देख रहे हैं एक बाप को इस तरह स्ट्रांग होना चाहिए, इस तरह एक बाप को मजबूत होना चाहिए कि जब बेटा हदीस के खिलाफ, सुन्नत के खिलाफ, अल्लाह के रसूल के हुक्म के खिलाफ कोई बात करे तो ऐसे ही स्ट्रांग होना चाहिए। वो हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हदीस रसूल बयान कर रहा हूं और तू कह रहा है कि हम रोकेंगे, तेरी हैसियत क्या, तेरी औकात, तू होता कौन है रोकने वाला? ये हदीस, इसके अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला ने औरतों को उसका उनका दीनी हक अदा फरमाया है। तो एक तो वजूद का हक हो गया, उसके दीन का हक हो गया, तीसरा हक माशरती हक है और माशरती हक में बहुत सारी तफसील है, बहुत सारे फहरिस्त इसके अंदर है। सबसे पहला हक निकाह का है, जिस तरह एक मर्द को, एक लड़के को अपनी पसंद की लड़की से निकाह करने की इजाजत है, छूट है, उसको यह हक हासिल है। इस मुआशरा लव मैरिज, कोर्ट मैरिज नहीं बल्कि शरीयत के मुताबिक, सुन्नत के मुताबिक उसे अपनी पसंद की लड़की से शादी करने का हक है। बेआईन ही इसी तरीके से एक लड़की को भी अपनी इजाजत, अपनी मर्जी से, अपनी पसंद के लड़के से शादी करने की इजाजत है। मां बाप वालिदैन उस लड़की के ऊपर अपना फैसला थोप ले सकते हैं। लातुन के हुल बिक्र हत्ता तुस्तादन, बाकरा कुंवारी लड़कियों की शादी, उनका निकाह नहीं किया जाएगा जब तक उनसे इजाजत न ले ली जाए, उनकी पसंद न जान ली जाए। एक सहाबी ने कहा अल्लाह के रसूल कई थे तुम्हारा, उनकी इजाजत कैसे होगी? आपने फरमाया अंतस्तुता, जब आप इजाजत लेने जाओ, मां जाए, बहन जाए, भाभियां जाए इजाजत लेने के लिए तो वो खामोश हो जाए, उनकी खामोशी उनकी इजाजत की, उनकी रजामंदी की दलील है। तो जिस तरह एक मर्द को, एक लड़के को निकाह की अथॉरिटी हासिल है अपने पसंद के लड़के से, इसी तरह एक लड़की को भी, उनका हक है, एक लड़की को भी उनकी अपनी पसंद की इजाजत है, अपने पसंद के लड़के से शादी करने का हक हासिल है, ये उनका माशरती हक है। और जिस तरीके से एक लड़के को, एक मर्द को तलाक का हक हासिल है कि निभा की अब कोई शक्ल बाकी नहीं रही, बहुत कोशिशें, बहुत जो है मेहनतें की गई कि किसी तरह से गुजारा हो जाए, मगर एक लास्ट ऑप्शन है तलाक का कि अब निभा की जिंदगी साथ में गुजारने का कोई मसला, कोई तरीका नहीं मिल पा रहा है,
तो अब तलाक का हक जिस तरह एक मर्द को हासिल है, ऐसे ही एक औरत को भी खुला का हक हासिल है कि अगर कोई लड़की कोई औरत अपने शोहर से राजी नहीं है, शोहर उसके साथ बदतमीजी करता है, शोहर अपने बीवी के हुकूक पूरा नहीं करता है, उसको भी हफ्ते खुला का हासिल है। खुला की अथॉरिटी शरीयत ने उसको दी है, यह उसका हक है, वाजिब की हक है। लेकिन लोग इस्लाम के इन कवानीन को पसंद नहीं करते, अपने बनाए हुए खुद साख्ता वसूलों को सामने लाकर खड़ा कर देते हैं और क्या बोलते हैं, अरे किसी आदमी ने गुस्से में आकर के अपनी बीवी को तीन तलाक दे दिया, तलाक तलाक तलाक, तो तलाक वाके हो गए, वो बीवी निकाह से निकल गई। क्या ऐसा है? ये बात शरीयत के खिलाफ, ये बात अक्ल के खिलाफ, ये बात फितरत के खिलाफ है। ये कैसे हो सकता है कि एक मर्द एक मियां बीवी एक मुद्दत तक जिंदगी भर उनके सुबह शाम गुजरे हैं साथ ही साथ में, जिंदगी की यादें उनसे जुड़ी हुई हैं, वो यादें वो मुलाकातें वो हसीन लम्हे जो जिंदगी भर की मोहब्बत और जिंदगी भर की वाबस्तगियों, वो लड़ाई वो झगड़े वो प्यार वो मोहब्बत वो हदीये वो तोहफे वो तमाम चीजें आदमी सिर्फ तीन जुमलों में तीन लफ्जों में तीन गोलियों के अंदर खत्म करते, ये तो फितरत के खिलाफ है। मौका नहीं मिल रहा है इस्लाह का, गौर व फिक्र का, सोचने समझने का, सुधरने संवरने का मौका नहीं दिया जा रहा है। और इस्लाम ये फितरी मजहब है, ये कहता है कि दोनों को मौका दिया जाए, सुधरने का इस्लाह करने का गौर व फिक्र करने का मौका दोनों को दिया जाना चाहिए। और जहां तक शरीयत की बात है, हदीस रसूल हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं, कान अत्तलाक अला अहद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबी बकर व सनतैन मिन खिलाफति उमर فقال عمر ان الناس قد استعجلوا في امر قد كانت لهم فيه عنات فلو امضيناه عليهم فامضيناه عليهم رواه مسلم في كتاب الصلاه। حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب الصلاه کے اندر لائے رابی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وہ کہتے ہیں کان الطلاق ہو رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وابی بکر ابو بکر کے زمانے میں سنتین من خلافت عمر اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابتدائی خلافت کے دو سالوں میں دیکھ رہے ہیں نبی کے زمانے میں ابو بکر کے زمانے میں اور عمر کے خلافت کے ابتدائی دو سالوں میں طلاق الثلاث واحدہ ایک مجلس کی تین طلاق ایک ہی طلاق مانی جاتی تھی کب نبی کے زمانے میں بکر کے زمانے میں اور عمر کے زمانے میں ابتدائی دو سالوں کے اندر کہتے ہیں کہ عمر کو نہیں مانتے ہیں لوگ ارے اس روئے زمین پر ہم سے زیادہ عمر اور بکر و عثمان اور علی سے زیادہ محبت کرنے والا کوئی پیدا ہی نہیں ہوا ہے پورے صحابہ کرام سے زیادہ اس روئے زمین پر اہل حدیث سے زیادہ کوئی محبت نہیں کرتا ہے سب کی محبتیں غوثلی ہیں سب کے سب کی محبتیں غوثلی ہیں جن کو اللہ نے رضی اللہ عنہم و رضوا عنہم کا سرٹیفکیٹ دیا ہو اس روئے زمین پر اس سے مبارک ہستی انبیاء علیہ السلام کے بعد کوئی ہستی پیدا نہیں ہوئی اور پھر سوال یہ ہے کہ حضرت عمر کی خلافت کے جو ابتدائی دو سالوں میں ایک مجلس کی تین طلاق کو ایک ہی رکھنا وہ صحیح تھا کہ بعد میں انہوں نے جو تعزیری طور پر ایک مجلس کی تین طلاق کو تین قائم کر دیا وہ صحیح تھا یہ پہلے مسئلہ خود صاف کر لیں کہ ایک مجلس کی تین طلاق ایک تھی صحیح تھی حضرت عمر کے زمانے میں ابتدائی دو سالوں کے اندر یا بعد میں جو تعزیری طور پر انہوں نے تین قائم کر دیا در حقیقت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ طلاق کی وارداتیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں لوگ بات بات پر طلاق دے رہے ہیں تو عورتوں کی حمایت میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مجلس کی تین طلاق کو تین شمار کر دیا اور یہ تعزیری قانون تھا اور تعزیری قانون یہ وقتی ہوتا ہے یہ عارضی ہوتا ہے ہنگامی ہوتا ہے جبکہ اللہ اور اس کے رسول کا قانون یہ ابدی قانون ہوتا قیامت تک کے لیے ہوتا ہے اور پھر ایک طرف نبی کا حکم ہے دوسری طرف صحابی کا حکم ہے صحابی کے حکم کو نبی کے حکم پر کیسے ترجیح دی جا سکتی ہے یہ تو صحیح مسلم کی روایت ہے اور مسند احمد اور ابو داؤد وغیرہ کی روایت میں ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں طلق رکانت ابن عبد یزید اخو المطلب امراته ثلاثا في مجلس واحد
حزن عليها حزنا شديدا فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال كيف طلقها قال طلقتها ثلاثا قال في مجلس واحد قال نعم قال فإن معي تلك واحدة فرجعها إن شئت قال فرجعها رواه أحمد في مسنده حضرت امام احمد رحمه الله مسند احمد کے اندر یہ حدیث ایسے ہی لائی ہے حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ حضرت رکانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی بڑے پیارے صحابی انہوں نے اپنی بیوی کو ایک مجلس میں تین طلاق دے دی پھر بہت پریشان ہو گئے فحزن علیہا حزنا شدیدا بہت غمگین ہو گئے وہ یہ سمجھے کہ میرے پاس جو تین طلاق کی اتھارٹی تھی حق تھا وہ میں نے ختم کر دیا ہے بہت غمگین ہوئے پریشان ہو گئے آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہنے لگے اللہ کے رسول میں نے تین گولیاں مار دی اپنی بیوی کو تو آپ نے فرمایا کئی فصل لگا تم نے طلاق کیسے دی ہے دیکھ رہے ہیں وضاحت تفصیل معلوم کر رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال طلقتها ثلاثا تین مار دی ہے تین طلاق دے دی ہے میں نے اب دیکھو نبی کہہ رہے ہیں فی مجلس واحد ایک مجلس کے اندر قال نعم کہا ایک ہی مجلس کے اندر میں نے تین طلاق دی ہے قال فإنما هي تلك واحدة یہ ایک ہی ہوئی تین نہیں ہوئی دیکھو رسول اللہ صاف ستھری روایت بالکل صحیح حدیث یہ اعتراض کرنے والے حدیث رسول کو نہ ماننے والے میرے خیال ہے کہ یا تو یہ صحیح سے پڑھتے نہیں ہیں یا پڑھتے ہیں لیکن صحیح سے سمجھتے نہیں ہیں یا سمجھتے بھی ہیں مگر ان کے ذہن میں فتور ہوتا ہے یہ اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں صاف ستھری روایت پوری وضاحت کے ساتھ حدیث موجود ہے فی مجلس واحد ایک مجلس میں تین طلاق دیا ہے قال نعم کہا ہاں اب دیکھو رسول اللہ کیا کرے فإنما هي تلك واحدة یہ ایک ہی طلاق ہوئی فرجعها ان شئت اگر تو چاہتا تو رجوع کر لے بیوی کو واپس بلا لے اگر چاہتا ہے تو صحابی کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں فرجعها حضرت رکانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیوی سے رجوع کر لیا بیوی کو واپس بلا لیا یہ شریعت کے بھی خلاف ہے ایک مجلس کی اور میں کہتا ہوں آپ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں آپ کا بیٹا آپ کے پاس آ جائے آپ کا بھائی آ جائے یا کوئی آدمی آ جائے اور کہے کہ حضرت ایک روپیہ دے دیجیے آپ خاموش ہیں آپ اس کو کوئی جواب نہیں دے رہے وہ پھر کہتا ہے ایک روپیہ دے دیجیے آپ پھر بھی خاموش ہو پھر کہتا ہے ایک روپیہ دے دیجیے تو آپ کو کتنے روپے دینے اس کو کتنے روپے دینے ہیں وہ ایک ہزار مرتبہ بھی ایک روپیہ آپ سے مانگے کتنا دینا ہے آپ کو ایک ہی روپیہ دینا اس لیے کہ مجلس ایک کی ہے نہ تو اسے ایک ہزار روپیہ دینا یہ اتنی سادی سی بات عقل کے خلاف کہیں گے ایک مجلس کی تین طلاق کی عقل کے خلاف ہے اسلام ایک فطری مذہب ہے وہ میاں اور بیوی کی پاک اور مقدس رشتے کو پل بھر میں توڑنا نہیں چاہتا اسے دونوں کو آزادی دینا چاہتا ہے وقت دینا چاہتا ہے موقع سدھرنے اور سنورنے کا اصلاح کا غور و فکر کا موقع دینا چاہتا ہے یہ ایک مرد کو طلاق کا حق حاصل ہے ایسی بیعین ہی ایک عورت کو بھی خلع کا حق حاصل ہے یہ معاشرتی حق ہے معاشرتی حقوق میں سے ایک عورت کا ایک روپ ہوتا ہے ماں کی شکل میں اگر عورت ماں کے روپ میں ہے تو پھر دیکھیے کہ اللہ نے اس شریعت میں اس دین میں اسلام میں اسے کتنا مقام اور کتنے مرتبہ عطا کیا ہے دنیا کے سارے مذاہب مل کر کے عورت کو مقام نہیں دے سکتے جو اسلام نے عورت کو ماں کے روپ میں دیا ہے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ من احق الناس بحسن صحابتی قال امه قال ثم من قال ثم امه قال ثم من قال ثم امه قال ثم من قال ثم ابوه رواه مسلم في كتاب البر بصيرة والأدب ابو هريره کہتے ہیں کہ ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے کہنے لگے یا رسول اللہ میرے حسن صحابت کا حسن سلوک کا اچھے برتاؤ کا سب سے زیادہ مستحق کون کہا امه تمہاری ماں کہا اس کے بعد کہا پھر تمہاری ماں کہا اس کے بعد کہا پھر تمہاری ماں کہا اس کے بعد کہا تمہارا دیکھ رہے ہیں ماں کا درجہ اگر وہ ماں کے روپ میں ہے کوئی عورت تو ایک مرد سے تین گنا زیادہ بڑھتا ہوا اس کا درجہ دنیا کے سارے مقام مل کر کے ماں کو ایک عورت کو یہ مقام نہیں دے سکتے کہتے ہیں کہ ارے ہمارے ہاں تو عورت لکشمی کے درجے کے برابر ہے لکشمی مانی جاتی ہے عورت ہمارے لکشمی سب سمجھتے ہیں یعنی گھر کے اندر اگر عورت داخل ہو جائے تو مال و دولت کی ریل پیل ہو جاتی ہے یعنی اسے بابرکت
या और बात है कि लक्ष्मी का लफ्ज हमारे यहां इस्तेमाल नहीं होता, शरीयत उसे जायज, लेकिन एक मुशाकिलत के तौर पर कि जिस तरह औरत बाबर करे जुमा जुमा हाथ जिनसे लक्ष्मी मांगे, इस्लाम ने 1400 साल पहले इसको माना है, इसको तस्लीम किया है कि औरत बाबर का चीज है, ये घर के अंदर आती है तो घर को रोशन कर देती है, घर के अंदर मानो दौलत की फिर कमी नहीं रहेगी, ये इस्लाम को तस्लीम करता है। अल्लाह ने फरमाया वानतिहुल आयाम मिनकुम व सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम यकूनू फुकरा युग्निहिमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही। लोगों अगर तुम शादी शुदा नहीं हो तो शादी कर लो, अल्लाह कह रहा है। दीनदार लड़की को घर के अंदर ले आओ, यकूनू फुकरा अगर तुम फकीर होगे, अगर तुम्हारी माली हालत सही नहीं होगी, युग्निहिमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें अपने फजल से गनी कर देगा, मालदार बना देगा। और बसा अवकात ऐसा होता है बहुत सारे नौजवान इंतहाई निकम्मे काम चोर टाइप के होते, वो मेहनत नहीं करना चाहते बल्कि बाप से पैसा ऐंठ लेते हैं, भाई से किसी बहाने से पैसा ऐंठ करके हराम तरीके से वो पैसा ऐंठने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे नौजवान गैर जिम्मेदार होते हैं, मगर जब उनकी शादी हो जाती है कोई दीनदार लड़की आ जाती है वो उसे समझाती है, देखो जिंदगी इस तरीके से नहीं बदलती, जिस तरीके से तुम काम चोर बनकर के जिंदगी गुजार रहे हो उस तरीके से जिंदगी नहीं गुजरती, निठल्ले और नल्ले बनकर के जिंदगी नहीं गुजरती, बल्कि तुम्हें चाहिए कि तुम मेहनत करो, तुम खून पसीना बनाओ, हलाल तरीके से मेहनत करके पैसा लेकर के आओ। और इसी दौरान एक बच्चा भी आने में वजूद में आ जाता है। अब वो नौजवान, वो बच्चा, वो आदमी जो गैर जिम्मेदार था, वो बार बार बीवी को समझाने की वजह से जिम्मेदार बन जाता है। और अल्लाह तबारक व तआला बहुत सारे जरियों, बहुत सारे तरीकों से उस घर के अंदर पैसों की रेल फेल कर देता है, मालो दौलत उस घर के अंदर आ जाती है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप देख लीजिए दावत दीन की इब्तिदा में आप कितने मजबूर थे, कितने परेशान थे, अल्लाह ने एक औरत की बरकत की वजह से, हजरत खदीजतुल कुबरा की वजह से कितनी मदद फरमाई, उनके जरिए से दीन इस्लाम की कितनी मदद फरमाई है। अल्लाह ने फरमाया वो दुहा वो लैल इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक व मा क़ला वलल आखिरतु ख़ैरुन लक मिनल अूला वलसूफ़ युअतीक रब्बुक फ़तरदा अलम यजिदक यतीमन फ़आवा व वजदक ज़ालिमन फ़हदा व वजदक आ'इलन फ़अग़ना। देख रहे हैं अरे हमारे हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको माली एतबार से कमजोर पाया, फ़अग़ना तो हमने आपको गनी कर दिया। हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दीन की कितनी खिदमत की है, कितनी कुर्बानियां दी हैं, दामे दिरमे सुखने अपना तन धन माल सब कुछ अल्लाह के रसूल के लिए, इस दीन के लिए निछावर कर दिया है एक औरत ने। और उनको अल्लाह तबारक व तआला ने वो मकाम व शर्फ अता किया है जो दुनिया में किसी दूसरी औरत को अता नहीं किया। हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला को अल्लाह ने जो मकाम, जो शर्फ, जो फजीलत अता की है वो किसी दूसरी औरत को अता नहीं की। वक्त ज्यादा हो रहा है, इन तमाम बातों को आप अपने जहनों में रखें, महफूज रखें। हमारी अगली मुलाकात इंशाअल्लाह इसी मौजू पर होगी। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन हुकूक को समझने की तौफीक अदा फरमाए और हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अदा फरमाए। अकूल लकुम मा तस्मऊन व अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।